वेलकम टू चैनल नॉलेज ऑफ फार्मेसी। तो आयुश्वास कफ सिरप का आज हम रिव्यू करते हैं। तो आयुश्वास कफ सिरप इज एन आयुर्वेदिक कफ सिरप विच हेल्प रिलीविंग ड्राई एंड कफ। ये एक ऐसा आयुर्वेदिक कफ सिरप है जो कि मदद करता है निजात पहुंचाने में सूखी खांसी और गीली खांसी में। तो ये 3 प्रकार से मार्केट में उपलब्ध होता है। तो सबसे पहले हम ग्रीन वाले की बात करते हैं। तो ग्रीन, क्योंकि मैंने ग्रीन, ये आयुश्वास एडुलेसा कफ सिरप, ये एडुलेसा कफ सिरप है जो कि इसका रेपर ग्रीन है और ये जो है मार्केट में ग्रीन कलर में है। तो इसमें जो है एडुलेसा, एस्टी मधु और कंटकरी, तुलसी और हल्दी, ये इंग्रेडिएंट प्रेजेंट होते हैं। तो एडुलेसा का काम जो है, इसमें जो है बेसिसिन, एडुलेसा में बेसिसिन इंग्रेडिएंट पाया जाता है जो कि एक गुड एक्सपेक्टोरेंट है, एक अच्छा एक्सपेक्टोरेंट है जो क्या करता है, बलगम को इनहेल करता है, यानी बलगम को बाहर निकालता है। और एस्टी मधु में ग्लायसिनिजीन पाया जाता है जो कि एंटीहिस्टामिनिक है। एंटीहिस्टामिन का क्या काम होता है, इरिटेशन को कम करना या जो भी प्रकार के बैक्टीरियल के कारण हमें जो है इन्फेक्शन है उसको कम करना। कंटकरी सोलासोडाइन नाम का इंग्रेडिएंट होता है जो कि म्यूकोलाइटिक है, ये म्यूकस को जो है रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में जो म्यूकस है उसको कम करता है। तुलसी में एरोसोलिक एसिड पाया जाता है। एरोसोलिक एसिड एक गुड एंटी इन्फ्लामेटरी है जो सूजन को घटाता है, जो खांसते एंटी गले में सूजन है या रिस्पायरेटरी ट्रैक्ट में जो स्वेलिंग है उसे ये कम करता है। हल्दी गुड एंटीबैक्टीरियल होता है। इसमें कुरकुमिन पाई जाती है जो रिस्पांसिबल होता है बैक्टीरिया को मारने के लिए, बैक्टीरिया को ख़त्म करने के लिए। तो ये प्रॉपर्टी इसमें उपलब्ध होती है। तो एडुलेसा एंड कंटकरी जो कि क्लियर कफ, एडुलेसा यूज की बात करें तो ये इसमें जो है एडुलेसा एंड कंटकरी, एडुलेसा जो है और कंटकरी क्या करता है, कफ को रिलीव करता है, क्लियर करता है। कफ को जब क्लियर कर देता है तो रिलीफ होती है, तो ये कफ को क्लियर करता है। हल्दी एंड एस्टी मधु और हल्दी का काम क्या है, ये रिलीफ सोर थ्रोट, ये हमारे थ्रोट को, गले को ये रिलीफ यानी फ़ायदा दिलाता है। ये फ़ायदा दिलाता है क्योंकि ये म्यूकोलाइटिक है, जो म्यूकस है उसको ये जो है उससे निजात दिलाता है। तुलसी एक इम्यून सिस्टम को, हमारे इम्यूनिटी को बिल्ड करता है, यानी हमारी प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करता है। अब दूसरे की बात करें पीले वाले की, पीला जो कि येलो कलर का है, ठीक, इसका रैपर येलो कलर का है। ये जो है हल्दी 5 तुलसी, हल्दी अश्वगंधा प्लस 5 तुलसी, 5 प्रकार की तुलसी। पहली तो विष्णु प्रिया तुलसी और दूसरा विश्व तुलसी और तीसरा रामा तुलसी और चौथा काला तुलसी और 5वां जो है बेसल स्वीट लेमन तुलसी। ये 5 प्रकार की तुलसी इसमें प्रेजेंट है। और इसमें अश्वगंधा भी प्रेजेंट है जो कि अश्वगंधा का क्या काम होता है, अश्वगंधा आयोडोप्लेटोजेन पाया जाता है अश्वगंधा में, जो कि इम्यूनिटी इन्हांसर है, हमारी इम्यूनिटी को ये इन्हांस यानी बढ़ा देता है। तो ये जो है यूज होता है। इसका यूजेज की बात करें तो एंटी एलर्जिक, क्योंकि इसमें जो है ये एक तुलसी पाई जाती है और ये जो है एंटी एलर्जिक है, ये एलर्जी को कम करता है क्योंकि जो एस्टी मधु है वो एलर्जी को कम करता है।
एंटी इन्फ्लामेटरी, ये इन्फ्लामेशन यानी सूजन को घटाता है। क्लियर कफ, कफ को क्लियर करता है। बिल्ड इम्यूनिटी पावर, ये प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। अब बात करते हैं तीसरे की, रेड वाले की, जिसको डबल स्ट्रेंथ कफ सिरप कहते हैं। ये डबल पावर में है, इसलिए इसको हम डबल स्ट्रेंथ कफ सिरप कहते हैं। और इसका कलर जो है वो रेड है, इसका कलर जो है वो रेड है। और ये इसमें भी उतने इंग्रेडिएंट मौजूद हैं जितने में एडुलिसा वाले में, ग्रीन वाले में है, बस इसकी पावर डबल है। अब पावर की बात करें तो इसमें 700 mg एडुलिसा प्रेजेंट है। क्या? एडुलिसा का जो पावर है वो 700 mg है और इसमें 400 mg है। और एसटी मधु का जो पावर है इसमें 525 mg है और इसमें 250 mg है। और इसमें कंटकरी की बात करें तो इसमें 350 mg है और इसमें 200 mg है। अब तुलसी की बात करें तो इसमें 175 mg है और इसमें 120 mg है। और अब बात करें हल्दी की तो हल्दी इसमें 105 mg है और इसमें सिर्फ 60 mg है। तो इसमें जब डबल पावर है तो इसकी जो है इसका यूज भी डबल होगा। इसको हम यूज करते हैं हायर थेरेपेटिक डोज, ये हायर थेरेपेटिक डोज है तो हायर इन्फेक्शन में इसको यूज करते हैं। जैसे पुरानी खांसी, कुकुर खांसी, काली खांसी में इसका यूज है। और फार पोस्ट कोविड कफ, यानी कोविड का जो कफ है, कोविड का जो कफ है यानी जिसको कोविड हो गया उसको उसका कफ निकालने के लिए भी इसको यूज करते हैं, यानी कोविड में भी यूज करते हैं। आप चाहें तो इसके शॉर्ट पहले डोज की बात करें, डोजेज की बात करें तो इसमें चिल्ड्रन के लिए 5 ml, चिल्ड्रन के तीनों का एक ही डोज है। चिल्ड्रन के लिए 5 ml वन डे में 2-4 टाइम, यानी 2 से 4 बार दे सकते हैं चिल्ड्रन को 5 ml। और एडल्ट को यानी बड़ों को 10 ml 1 से 4 बार दे सकते हैं। हाँ, एक और सावधानी है, जब लेना है तो यूज विथ वार्म वाटर, यानी गर्म पानी से जितना इसको लेते हैं उतना गर्म पानी मिला के हमें इसको लेना है। और साइड इफेक्ट की बात करें तो इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।